Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. हेलो फ्रेंड, मु विकास आपण मानक स्वागत करछि प्रधान टेक्निकल चैनल रे। फ्रेंड, आज आम डोरबेल रिपेयरिंग शिखा। यहाँ हूँ से डोरबेल तो आर प्रॉब्लम चलते देखा। Please open the door. Please open the door. Please open the door. फ्रेंड, ये डोरबेलटा जदि थटे वांस बाजिला तो से बंद होनी, बैटरी बाहर कले तापर जाकि बंद हो। चलतु देखा प्रोब्लेम कौन। प्रथम आपको ओपन करवा। फ्रेंड, मैं आपको ओपन करदे एथर मल्टीमीटर आपको चेक करवा। आम मल्टीमीटर को प्रथम बज रेंज रे सेट करवा। देखी दिंतु फ्रेंड, देखी दिंतु स्पीकर, यहाँ हूँ सर्किट बोर्ड। ये गोटे कैपेसिटर और डायोड और 3टी रेजिस्टर लगे। पछपटे गोटे ट्रांजिस्टर आ गोटे पेयर। चलतु फॉल्ट बाछि नवा। आम मल्टीमीटर को डायोड रेंज रखिकी देखो ट्रांजिस्टर ठीक अच्छे। ट्रांजिस्टर रीडिंग देखा कैपेसिटर चेक करदे। कैपेसिटर ठीक भाया लगुच। कैपेसिटर भी भल अच्छी। डायोड को थोड़े चेक करदे। डायोड भी भल अच्छे। प्रथम पीएफ को चेक करवा। तो फ्रेंड,
आम पीएफ को आड़े देखा वीडियोटा जूम कर दूसरी देखिए एपीएफ टी गोटे लगी यहाँ हूँ पीएफ आर नंबर टी हूँ 104 बोधे आम आप आड़े देखा कम कर ना आम पीएफ को बाहर करदे पीएफ आ बदल आ गए नुआ पीएफ टे लगेगा तापर चेक करवा पहुँच तो फ्रेंड मो पाखे पीएफ ना तो मु गोटे पुराना सर्किट रू बाहर करी देखु ए 104 देखा जाऊनी भलरे 104 पीएफ अच्छी तो आपको एठार बाहर करिए डोर बेल लगेगा ये एक इन्वर्टर सर्किट जो बहुत गुड़े पीएफ अच्छी काम लगे पार ये है एक नुआ पीएफ देखा 104 आम ताको ये लगेगा फ्रेंड आम पीएफ टा लगे चेक करवा देखु से पीएफ टा बाहर करके आगे पीएफ टे लगे देखा जाऊ चलतु चेक करदे हूँ सेल तो फ्रेंड ये गोटे थर बाजिक बंद हो जाऊँगी फ्रेंड
डोरबेल आम ठीक हो गला ये आउ कंटिन्यू बाजुनी जेटा थर आम या सर्ट करवा तो से थर बाजुची बंद हो जाए Please open the door. आपको आम थटे सीरीज चेक करदे पॉइंट आप देखा तो सी लाइट टी आम चेक करवा Please open the door. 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 तो फ्रेंड आमर कलिंग बेल टी सज हो जाए आपको आम क्लोज करदे तो फ्रेंड आपण भिडियोटी केमती लगला कमेंट जनइबे आम चैनल को सब्सक्राइब करूँ और बेल आइकन को दबाई दिंतु सब लेटेस्ट वीडियो देखा।